कहाँ रह गए वो पेट्रोल आई? हाँ लाई थे। हेलो सारे यहाँ कहाँ से आएंगे जल्दी बाबू? अरे बड़ा खांसी आओ था मेरे उस्ताद। इतना तेज खासा थे। जा जा अरे वहाँ पहुँच गए रे इतना जल्दी? हाँ बनाई थी बनाई थी। बहुत बुरा यार वहार हुआ था बाबू। अरे कहाँ गए रे? हाँ बनाई थे। अरे सारे यहाँ कहाँ से आएंगे रे अचानक से? तबे तबा नहीं ठीक है। अरे तबे तबा नहीं ठीक है, दवाई लावे तो यहाँ में उड़ा था धाए धाए। जा नीचे। अरे वो है सीधा हो। अरे कवन मियारी कुदरा चला तो कौन तुम्हारा खांसी हुए रे? इतना भाई भी खांसी कहीं तो तबे तबा नहीं ठीक है। तो दवाई ले जाओ ना पागल। अरे कहाँ तो ओ अल्ले वो है पहुंच गया बाबू। अरे तो कितना उड़त है यार। तू ही बनाई दियो। अरे तो तू ही बनाई दो। दवाई वाई ले जाओ करी। दवाई वाई ले आई मुझे। ले आवे तो हमें छुट्टी दे दो, घरे चला जाही। ओ एकर कौन खांसी होते? जा पहले बाबू दवाई ले आओ, काम समझा ले हुए। उतर और ऊपर आई जाओ, कौन यहाँ खांसत है? घर में छोड़ दो। अरे भाग हम घरे जा, अकेला जाए तो चला जा। छोड़ दो। अरे तो नीचे बा पहुंच गया बाबू। चल बाबू चल, हम ही छोड़ी आई भैया। छोड़ चली काम नहीं कर सकते। अरे चल चल। कहाँ? अरे यार उतर वहाँ कहाँ पहुंच जाते? उतर। चप्पल लिया। हाँ चप्पल ले ले। पहन चल। कौन साथे कह दू चला जाही। हाँ बाबू तो छोड़ा दी हम। अरे कहाँ गए बाबू? अरे ऊपर कहाँ पहुंच गए हो यार? अरे आई। उतरो। एगो हाथे ना उतरत का है। अरे बाबू इतना तेज पेड़वा चढ़ी जाता है। उतरो। चलो यार तो इलाज कराई लाई। उतरो यार, गोदिया तो लेके जा रहा है। अरे बड़ा भयंकर उड़ा था बाबू। निकलो खासे हो ना। चलो तुम्हें गाड़ी बैठाई दी तो दवाई हो जाए। अरे हो चलो सार झंझट जाए अपन काम देखी। खा था धाए धाए सार।